सो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आज हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं 45 से 46,000 के अंदर। और इस पीसी से आप वीडियो एडिटिंग और गेमिंग कर सकते हैं। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस आज की इस पीसी बिल्ड के लिए हमने प्रोसेसर सिलेक्ट किया है AMD की तरफ से आने वाले थर्ड जनरेशन प्रोसेसर जो है AMD Ryzen 5 3400G। और इस प्रोसेसर में मिल जाता है 4 कोर और 8 थ्रेड। और गाइस इस प्रोसेसर का बेस क्लॉक मिल जाता है 3.7 GHz और मैक्सिमम बूस्ट क्लॉक मिल जाता है 4.2 GHz। और गाइस इस प्रोसेसर को आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। और 12 नैनोमीटर FinFET टेक्नोलॉजी पे प्रोसेसर बना है और इसमें आपको मिल जाता है Vega 11 इनबिल्ट ग्राफिक्स। और इस प्रोसेसर का जो TDP है वो 65 वाट का TDP है। सो गाइस मैं इस प्रोसेसर को ही क्यों सिलेक्ट किया हो। सो गाइस इस प्राइस के अंदर Ryzen 5 3400G जो प्रोसेसर है वो बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, क्योंकि जो प्राइस के अंदर आता है वो प्राइस के अंदर बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। और गाइस इस प्रोसेसर का जो इनबिल्ट ग्राफिक्स है, इंटरनल जो ग्राफिक्स है Vega 11, उसकी मदद से आप PUBG GTA 5 विदाउट ग्राफिक्स कार्ड गेम खेल सकते हैं लो सेटिंग में 60 FPS के साथ। और गाइस इस प्रोसेसर का जो प्राइस है वो 12,500 से 13,000 तक इजीली ऑफलाइन और ऑनलाइन मिल जाएगा। और मैं डिस्क्रिप्शन में आपको बेस्ट बाय लिंक दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो सेकंड जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है मदरबोर्ड। और हमने मदरबोर्ड पे सिलेक्ट किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450M DS3H मदरबोर्ड। क्योंकि मैं इस मदरबोर्ड की इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि हम थर्ड जनरेशन पीसी बिल्ड कर रहे हैं Ryzen 5 3400G के साथ, तो हमें एक अच्छा सा मदरबोर्ड चाहिए। और मेरे हिसाब से इस प्राइस टैग के अंदर बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। और गाइस इस मदरबोर्ड पे हमें देखने के लिए मिल जाते हैं 4+3 फेस का VRAM, M.2 स्लॉट, 4 रैम स्लॉट, 2 ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट और एक PCIe 1 स्लॉट। उसके साथ एक PS2 कीबोर्ड माउस पोर्ट, DVI HDMI पोर्ट, 4 USB 3.1 Gen 1 पोर्ट, USB 2.0 पोर्ट, 2 एक RJ45 पोर्ट और 3 ऑडियो पोर्ट मिल जाता है। और गाइस इस मदरबोर्ड का जो प्राइस है वो 6,000 से लेके 6,800 तक ऑफलाइन और ऑनलाइन में आपको इजीली मिल जाएगा। एंड मैं आपको इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो थर्ड जो कंपोनेंट है वो है रैम। एंड रैम पे हम यूज कर रहे हैं कोर्सेयर का Vengeance LPX 8GB DDR4 3000 मेगाहर्ट्ज का रैम। एंड मैं 3000 मेगाहर्ट्ज का रैम इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि हम AMD पीसी बिल्ड कर रहे हैं और AMD पीसी में जितना हाई स्पीड रैम होगा उतना आपको स्पीड ज्यादा मिलेगा, तो मैं इसलिए 3000 मेगाहर्ट्ज का रैम ही यूज कर रहा हूँ। और गाइस इस रैम का जो प्राइस है वो 3500 से लेके 3900 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में इजीली मिल जाएगा। और मैं आपको इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है कैबिनेट। तो कैबिनेट पे हम सिलेक्ट किया है एंटिक का NX 200 8GB कैबिनेट। और गाइस इस कैबिनेट पे देखने के लिए मिल जाता है 8GB फ्रंट साइड पे और पीछे की तरफ 120mm का एक विदाउट RGB फैन। और फ्रंट साइड पे और टॉप साइड पे 120mm का 2 फैन लगा सकते हैं आप इस कैबिनेट में। और फ्रंट साइड पे आप 240mm का रेडिएटर लगा सकते हैं। उसके साथ इस कैबिनेट का टॉप साइड पे आपको मिल जाता है मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर। उसके साथ इस कैबिनेट पे आपको SMPS स्टाउट भी देखने के लिए मिल जाता है और लेफ्ट साइड पे आपको टेम्पर्ड ग्लास मिल जाता है। उसके साथ ऊपर की साइड पे आपको मिल जाता है USB 3.0 एक पोर्ट और 2 USB 2.0 पोर्ट। उसके साथ पावर बटन और RGB का बटन देखने के लिए मिल जाता है। उसके साथ हेडफोन जैक और माइक्रोफोन जैक भी देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं इस कैबिनेट की प्राइसिंग। सो गाइस इस कैबिनेट का जो प्राइस है वो 2300 से 2700 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में आपको इजीली मिल जाएगा। और इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है पावर सप्लाई। सो गाइस हम जो पीसी बिल्ड जो कर रहे हैं वो AMD पीसी बिल्ड कर रहे हैं Ryzen 5 3400G के साथ पीसी बिल्ड कर रहे हैं, तो हमें एक अच्छा सा पावर सप्लाई चाहिए। तो हम इसलिए यूज कर रहे हैं कोर्सेयर का VS 550 वाट का PSU। तो हमारा इस पीसी बिल्ड के लिए मोर देन इनफ पावर सप्लाई है। तो हम इस पीसी से गेमिंग और वीडियो एडिटिंग करने वाले हैं, तो हमें पावर सप्लाई अच्छा सा चाहिए। तो हम 550 वाट का कोर्सेयर का VS 550 PSU यूज कर रहे हैं। और गाइस इस पावर सप्लाई का जो प्राइस है वो 3200 से लेके 3500 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में इजीली मिल जाएगा। और इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है SSD। और SSD हम यूज कर रहे हैं WT Green 240GB SSD। एंड गाइस इस SSD का जो रीड स्पीड है वो 540 MB पर सेकंड रीड स्पीड है। और इसका जो राइट स्पीड जो है वो 465 MB पर सेकंड राइट स्पीड है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। 2000 से लेकर 2400 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में आपको इजीली मिल जाएगा। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है हार्ड ड्राइव। और हार्ड ड्राइव जो हम यूज कर रहे हैं वो सीगेट की तरफ से आने वाला सीगेट बैराकूडा 1 टेराबाइट 7200 आरपीएम पे चलने वाला हार्ड ड्राइव। अब बात कर लेते हैं हम इस हार्ड ड्राइव की प्राइसिंग की। सो गाइस 2700 से लेके 3200 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में इजीली मिल जाएगा और इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड गाइस हमारा पीसी बिल्ड का जो लास्ट जो कंपोनेंट है वो है ग्राफिक्स कार्ड। और ग्राफिक्स कार्ड हम यूज कर रहे हैं गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GTX 1650 OC 4GB ग्राफिक्स कार्ड। और इस ग्राफिक्स कार्ड में हमें कूडा कोड मिल जाता है 896 कूडा कोड मिल जाता है। उसके साथ गाइस इनवीडिया का लेटेस्ट ट्यूरिंग आर्किटेक्चर मिल जाता है। उसके साथ इस ग्राफिक्स कार्ड का जो मेमोरी क्लॉक जो है वो 8002 मेगाहर्ट्ज इसका मेमोरी क्लॉक है और इसमें 4GB DDR5 VRAM मिल जाता है। और इस ग्राफिक्स कार्ड में जो मेमोरी बैंडविड्थ है वो 128 गीगाबाइट पर सेकंड मेमोरी बैंडविड्थ है। उसके साथ गाइस कूलिंग के लिए हमें डुअल फैन भी मिल रहा है इस ग्राफिक्स कार्ड में। अब हम बात कर लेते हैं इस ग्राफिक्स कार्ड का प्राइसिंग की। सो गाइस इस ग्राफिक्स कार्ड का जो प्राइस है 11,900 से लेके 12,500 तक आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन में इजीली ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा और इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो गाइस हम जो पीसी जो असेंबल कर रहे हैं इसका जो टोटल जो कॉस्ट हो रहा है वो 45,449 रुपीज इसका टोटल कॉस्ट हो रहा है। और गाइस 45,500 के अंदर एक गेमिंग और वीडियो एडिटिंग के लिए एक अच्छा सा पीसी बिल्ड कर लिया है। सो गाइस मैं आपको जितना भी प्राइस बताया हूँ वो आज का प्राइस है। डेली प्राइस चेंज होता है तो डिस्क्रिप्शन में मैं सबका लिंक दे दिया हूँ तो आप चेकआउट कर लेना। और गाइस कोई जितना भी मैंने लिंक दिया है उसमें से कोई भी एफिलिएट लिंक नहीं है और मैं अमेजोन का लिंक इसलिए नहीं दिया हूँ क्योंकि जितना भी मैंने कंपोनेंट बताया उसका जो प्राइस जो है अमेजोन पे बहुत हाई है तो मैं इसलिए अमेजोन का लिंक नहीं दिया हूँ। मैं एमडी कंप्यूटर और techmartunbox.com का लिंक दिया हूँ। techmartunbox.com बहुत ही अच्छा प्राइस देता है और एमडी कंप्यूटर भी बहुत ही अच्छा प्राइस देता है तो आप चेकआउट कर लीजिए एक बार। आज का जो करेंट जो प्राइस है उसका आप एक बार चेक कर लीजिए क्योंकि डेली प्राइस चेंज होता है। सो गाइस आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। उसके साथ आप इस चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिए। उसके साथ आपको वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। टाटा।